see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. तो गाइस आज का हमारा ट्रैकिंग ब्लॉग यह का होगा धुंधलेश्वर महादेव है जो घाट शहर में पड़ता है, घाट सिटी पर। तो अभी बारिश में बहुत ज़्यादा भीग चुके हैं हम, तो कपड़े भी भीग गए हैं हमारे। तो यहाँ पर रसोई बनी हुई है जहाँ पर रुके हैं हम गाइस। हमारे साथी आगे जा रहे हैं। तो ये निर्मल मीणा ब्लॉगर है। तो इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगा लो, बाकी भाई के चैनल को जरूर सपोर्ट करो। खुदे गाइस, और वो दो आगे गए। ये बहुत ही डेंजर है। बारिश का टाइम है तो बारिश काफी ज्यादा हो रही, तो गाइस ऊपर से कपड़े भी भीग चुके हैं। तो गाइस देख लो, सीढ़ियाँ भी काफी ज्यादा बारिश की वजह से गीली हो रखी है। निर्मल आजा। तो गाइस सीढ़ियों में चल रहे हैं तो थक गए हम। अरे भगवान भगवान भगवान, थोड़ा थोड़ा फास्ट चलो, थाने भी तो दिखाओ। तो गाइस ये है अनिल मीणा, वो मेरे चाचा जी है। तो हम चारों यहाँ पर आए हैं। तो ये मेरा बुआ का लड़का है। और आज हमारा ट्रेकिंग ब्लॉग महादेव जी का है। तो यहाँ पर घूमने आए हैं। अभी शाम के 6 बज चुके हैं नियरली। तो गाइस देख लो, अब पत्थर के रास्ते से जाना पड़ेगा ऊपर। तो ये सीढ़ियाँ यहीं पर ही खत्म हो चुकी है। और वो कहीं कर रहे वो ऐसे ही है। तो गाइस देख लो कितनी मुश्किल से चढ़ा जा रहा है यहाँ पर। तो हम ऐसे पत्थरों को से चढ़ना पड़ेगा आगे तक। बहुत सारी झाड़ियों का भी सामना करना पड़ेगा यहाँ पर। तो गाइस देख लो, नीचे से हम काफी ज्यादा ऊपर आ चुके हैं। और थोड़े इस टाइम हम बीच में चढ़ रहे हैं। और तुम देख सकते हो हमारे कंपनीज आगे हैं। और जहाँ पे हमें सबसे अच्छी से अच्छी जगह मिल रही है फोटो शूट करने के, हम उसको बिल्कुल भी मिस नहीं कर रहे हैं। और गाइस ये सब फोटो तुम्हें जल्दी यूट्यूब, इंस्टाग्राम, जो भी हमारे प्लेटफॉर्म है, जल्दी से जल्दी हमें वहाँ पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे मिलने वाली है। और इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करो डूड। काफी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, लेकिन हम तुम्हारी वजह से इतनी ऊंची चील पे चढ़ रहे हैं और काफी एंटरटेनिंग भी कर रहे हैं। जब तक हम रहेंगे ऐसे ही व्लॉग बनाते रहेंगे, नहीं रहेंगे उस दिन दूसरे दिन बनाएंगे। हेलो गाइस, यू नो व्हाट ब्रो, वी आर मीणा ब्रो। बीच में अजीब सा पेड़ है जहाँ पे पता नहीं ये कौन सा फल देता है। काफी बीच में कुछ अंकल्स भी बैठे हुए हैं, ये भी हमारे चैनल को सपोर्ट करते हैं। डूड तुम लोग भी करो। बुटी है डूड। वैसे काफी अच्छा लगता है ऐसी जगह पे चढ़ते हैं, फिर हम ट्रेक करते हैं। तुम लोग भी अगर जो कोई भी यहाँ आने का इच्छुक हो वो आ सकता है। काफी अच्छा व्यू है यहाँ का। अभी हम तुम्हें ऊपर का व्यू और दिखाने वाले हैं। केक खाने की क्रीम है। डूड तुम्हारे पार्टनर्स मजबूत लाना। कोच मैं आगे आगे चल रहा हूँ, बाकी तुम मेरे पीछे देख सकते हो। So many things that I keep in my mind, like a there's a reason why all the emotions I feel kept inside your body. डूड तुम लोगों के एंटरटेन के लिए मैं जितनी कोशिश करूंगा करता रहूंगा डूड। बस तुम प्लीज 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 इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करना। मैं काफी मेहनत करूंगा तुम लोगों के लिए, आई मीन कर भी रहा हूँ। ऐसी बात है ये डूड। ओह अबे हम ऊंचाई पे पहुंच चुके हैं। अब दिखाते हैं कुछ सीन यहाँ के तुम्हें भी। ये भाई मेरा बहुत बड़ा फैन है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करता है। भाई मना मत करना वरना ना कट जाएगी पब्लिक के सामने। I got enough of every melody, they all sound the same. From my broken heart, no melody, maybe we could stay.
can get away with it. No, 'cause I'm feeling so. डूड मैं थोड़ा सा अलग ही आ गया। मीन देख सकते हो कोई नहीं है, सभी चले गए और ये जगह थोड़ी सी हट के है, टेम्पल से आगे की जगह है और इस जगह का तुम व्यू देख सकते हो। भगो dude, क्या व्यू है। तुम लोगों के लिए हम इतनी मेहनत करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारी वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा शेयर करो। हम आगे भी इसी प्रकार नए नए ट्रैक ब्लॉग दिखाते रहेंगे और आगे का रास्ता बहुत कठिन होने वाला है। ये चट्टानों के बीच से जाना पड़ेगा। और डूड मैंने पहले भी बोला था हम हर जगह फोटो शूट कर रहे हैं, यहाँ भी कर लिया, इन पीछे वाली चट्टानों पे भी। ये रास्ता काफ़ी कठिन है डूड। और यहाँ पे मैं एक बात बताऊँ, किसी को नहीं बताओ तो काफ़ी ऊंचे ऊंचे पत्थर चढ़ने, आई मीन डूड अगर हम फिसल गए तो सीधा नीचे, तुम समझ सकते हो। ये बात मेरे को पहले पता थी, इसलिए मैंने देखो पैंट की जगह पे कार्गो लिया और शूज के जगह पे स्लीपर्स पहने। इसका मीन मैं तो नहीं फिसलने वाला, बाकी जो फिसलेंगे उनको बचाऊंगा। यार एक तो होना चाहिए। मेरे स्लीपर्स खुल गए। और भाई के चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो डूड, हम तुम लोगों के लिए ऐसे ब्लॉग बनाते रहेंगे आगे भी। और तुम्हें नेक्स्ट ब्लॉग किस टॉपिक पे चाहिए वो कमेंट करो तुम मेन तो। और मेन बात डूड, तुम कहाँ से हमारा ब्लॉग देख रहे हो, अपनी जगह अपनी सिटी का नाम कमेंट करो ताकि हमें भी तो पता चले हमारा ब्लॉग कहाँ पे धूम मचा रहा है। Be strong to hold the powers of the soul. काफी एफर्ट लगता है डूड इतनी ऊंची ऊंची हिल चढ़ने में। यहाँ पे आने के लिए, चढ़ने के लिए डूड पूरा बन जाना पड़ता है। और यहाँ पे साइन देख सकते हो तो, यानी कि हमें ऊपर जाना है। और भी ये देखो डूड, मेरा रास्ता सबसे अलग है। ये इधर से जाते, मैं इधर से जाता हूँ। Thought you were the one for me. That's why I gave you everything. काफी स्ट्रगल किया हमने यहाँ आने के लिए, इतना स्ट्रगल हम हमारे चैनल में ब्लॉग बनाने के लिए करते हैं। सब्सक्राइब करो डूड। टाइम आ चुका है और हम तुम्हें यहाँ से दिखाने वाला फुल सिंह फक डूड। ये देखो डूड कितना स्ट्रगल किया है बेचारे इन्होंने भी बहुत मेहनत। इनके खातिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो डूड। आगे तो रास्ता गायब हो चुका है, ये कहाँ से निकलेंगे। इनके लिए, इनकी इतनी मेहनत के लिए तो एक सब्सक्राइब बनता है। आराम से, शाबाश, बहुत बढ़िया। और वो भैया उधर पता नहीं कौन से रास्ते पे गए हैं। और डूड इस जगह के 2 सीक्रेट है, इतने खतरनाक सीक्रेट है डूड, तुम मानो ना मानो बट मैं तुम्हें नहीं बताने वाला। कॉज वो पहला सीक्रेट है ही ऐसा, उसको जानने के लिए तुम्हें खुद को यहाँ पे आना पड़ेगा। और दूसरा सीक्रेट तो अभी मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा। उन लोगों को देख लो, इन पत्थरों के बीच से निकल रहे हैं, निकलो। यहाँ पे निकलने से पहले मैं कुछ साइन दिखाने वाला हूँ तुम लोगों को। डूड मुझे यकीन नहीं होता कि यहाँ पे गाय कैसे आ सकती है, तुम लोगों को भी यकीन नहीं होगा। ये देखो गौ माता के पैर है ना डूड। अब इतनी ऊंचाई पे गाय कैसे आ सकती है डूड, आई मीन सोचने वाली बात है। तुम लोगों को समझ में आया हो तो लाइक करो, कमेंट करो, मुझे भी समझाओ यार। और मैं इन पत्थरों के बीच से निकल रहा हूँ, मैं यहाँ पे सेफली निकल चुका हूँ। और दूसरा सीक्रेट मैं तुम्हें दिखाता हूँ। पत्थर से जब हम इस पत्थर को टकराते हैं तो इसमें बेल की आवाज आती है, देखना। ऐसी आवाज किसी पत्थर से नहीं आती। इधर भी देख लो गाइस, प्रूफ। मैंने सब पत्थर टकरा लिए तुम लोगों के सामने। माता जी का, बस इस पत्थर से ही आएगी। माता जी का चमत्कार है ये। जय माता दी। जय माता और दी। डूड इस जगह की ये विशेषता, अगर इस पत्थर को तुम यहाँ से ले जाके नीचे भी बजाओगे ना आपस में तो आवाज नहीं आएगी।
था हमारा आज का ब्लॉग। क्यों इस ब्लॉग में आपको बहुत मजा आएगा। तो गाइज इस ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, और हमारे नए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। नया ब्लॉग के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।